एरोप्लेन वर्सेस थार। मैं हूँ एरोप्लेन और मैं हूँ थार। मुझे पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करो। मुझे पसंद करते हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट में बताओ। मेरा जन्म हुआ था 1903 में। तेरा जन्म कब हुआ था? और मेरा जन्म हुआ था 2010 में। मैं हवा में और जमीन में चल सकता हूँ। यार मैं तो सिर्फ जमीन में चल सकता हूँ, लेकिन तुझे चलाने के लिए सिर्फ स्पेशल रोड की जरूरत पड़ती है। तो उसमें क्या है, तुझे भी चलाने के लिए रोड की जरूरत होती है। तू मेरी तरह हवा में तो नहीं उड़ सकता है। हाँ ठीक है, मैं 10 से 16 लाख तक आ जाता हूँ। अरे भाई, तू जितने में आता है ना, उससे कहीं ज्यादा मैं पायलट को सैलरी देता हूँ। हाँ, इसलिए तुझे चाह के भी तुझे कोई नहीं खरीद सकता है। मैं महंगा हूँ। तू जहाँ जाने में 5 घंटा लगाता है, मैं 1 घंटे में पहुंच जाता हूँ। वैसे आप लोग किसको पसंद करते हो, कमेंट में बताओ।